गुड मॉर्निंग पिला माने। तो आज आम पढ़ा इंजिन विषय। तो इंजिन विषय माने आमर 4 स्ट्रोक पेट्रोल इंजिन आगु पढ़ी। तो 4 स्ट्रोक पेट्रोल इंजिन आम जो पढ़ी ता भीतर आमर जो अच्छी जो इंजिन सिलिंडर पिस्टन तापर जो आम जो तुमको कही टीडीसी बीडीसी। तो आज आम पढ़ा जो टीडीसी बीडीसी से गुड़ा केमी कौन इंजिन जो पिस्टनटा केमी कौन मूवमेंट होची कौन होची से विषय टे आज देखा। तो माइंडफुली समस्ते टे वीडियोटा देख जहाँ डाउट थी पर क्लास रे आम डिस्कसन करिबा। तो पिला माने जो वीडियो देखुच यहाँ हूँ आमर जो तुम जो इंजिन जेकोसी गाड़ी हो आम यहाँ हूँ आम 4 स्ट्रोक पेट्रोल इंजिनटा पेट्रोल इंजिन जोटा जो तीर मरा है देख माने पिस्टनटा कोटा जोटा पर तीर मरा है लिखा है हूँ पिस्टन। ता तलाटा हूँ जो सरू पाइप भाया आसा कनेक्टिंग रड ता तल को जोटा गोटे ट्रायंगल बा त्रिभुज टाइप अच्छी से हूँ तुम क्रैंक सैफ्ट ताको जो गोटे देख जो कनेक्ट करी आम जो गोटा कोटा कनेक्टिंग रड आ क्रैंक सैफ्ट को जोटा हूँ कनेक्ट कर आम कह जाए क्रैंक पिन। ओके तो से भाई आम जो पिस्टन को कनेक्ट कर पिस्टन पिन बोली कह जाए बा रिस्ट पिन बोली कह जाए। तो यार देख तुम जस्ट टे देख केमी एटा काम कर। तो विभिन्न पार्ट्स है गोटे पिस्टन तब कनेक्टिंग रड एटा हूँ क्रैंक सैफ्ट। देख बर्तमान हूँ जो पिस्टनटा मूवमेंट होची माने मूवमेंट माने तलू ऊपर को पिस्टन जाऊँगी। तो पिस्टन गला बेले देखी दियो गोटे हूँ आमर जो लेफ्ट साइडटा अच्छे से तुम इनलेट वाल्व राइट साइड आउटलेट वाल्व ऊपर हूँ स्पार्क प्लग। तो देख केमती कौन हो पिस्टनटा केमती मूवमेंट हो देख जो येलो कलर गोटे आसला सेटा हूँ कौन तुम मानकर फुएल आसला परे देख तो पिस्टन के मूवमेंट होची एटा हूँ स्पार्क प्लग स्पार्किंग गला परे एग्जस्ट है बाहर को गला। तो पार्ट्स गुड़ा टे देख दियो इनलेट मैनिफोल्ड देन है फुएल इंजेक्टर स्पार्क प्लग है तार जो स्ट्रोक हूँ देख केमती कौन हो स्ट्रोक मेनली हूँ सिलिंडर 4टा स्ट्रोक है। जो फास्ट हूँ फुएल आसला एटा हूँ कंप्रेशन स्ट्रोक कंप्रेशन पर हूँ जो पिस्टन कंप्रेशन है पिस्टन तौक आसला पुणी कंप्रेशन पर एक्सपेंशन माने पिस्टन ऊपर को जीव तापर हूँ स्पार्किंग हम स्पार्किंग तौक जेटा आमर कौन पावर स्ट्रोक बा एक्सपेंशन स्ट्रोक तापर स्टेजटा हूँ एग्जॉस्ट स्ट्रोक जोटा कि शक्तिटा जीव मैंने गाड़ी को मोशन करने देखी दिए केमती कौन हो मूवमेंट हो देख फुएल फुएल आसला एयर फुएल मिक्सचर आसला एटा मूवमेंट हो गला इनटेक स्ट्रोक दिस इज कॉल्ड इनटेक स्ट्रोक। तापर स्ट्रोक 2 रो पिस्टनटा ऊपर को गला तापर से स्पार्किंग है स्पार्किंग है से स्टेजटा हूँ कंप्रेशन स्ट्रोक। तापर हूँ थर्ड स्ट्रोक है बा एक्सपेंशन स्ट्रोक बा पावर स्ट्रोक बा कंबशन स्ट्रोक। तापर 4 नंबर स्ट्रोक हूँ एग्जॉस्ट माने ता भीतर जो कंप्रेसटा गैसटा को बाहर कला तो है एग्जॉस्ट देख लो देखो कि नहीं स्प्रिंग गुड़ा केमती लगी टाइट हो पुणी ढिला हो। तो एमती गाड़ी भितर चली थाए बहुत स्पीड फास्टली चलता है तले जोटा घुरुचे सेटा हूँ कौन क्रैंक केस है। तो आज ये वीडियो आम ये देखी थी। तो पर वीडियो रे तुमको अन्य विषय जहाँ डाउट अच्छे तुमको बुझाईदेवी। ओके थैंक यू।